हेलो गाइस, ये देखो आज हम यहाँ पर एक पुल बनाने वाले हैं। क्योंकि ये जो बरसात का नाले का पानी है ना, ये यहाँ पर आ जाता है और फिर हमारा रास्ता पूरा भर जाता है और पानी नहीं निकल पाता है। तो गाइस आज हम यहाँ पर पुल बनाएंगे और इसके लिए हम मिनी ट्रैक्टर का उपयोग करेंगे और ट्राली का उपयोग करेंगे और बहुत ही प्यारा पुल बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। ये हमारी जेसीबी यहाँ पर खड़ी हुई है। चलो हम जाकर अब पाइप लेकर आते हैं जो कि हमारा मिनी ट्रैक्टर लेकर आएगा। तो ये देखो गाइस, ये यहाँ पर हमारा फार्म हाउस है और यहाँ पर हमारे मिनी ट्रैक्टर, ट्रॉली, कल्टीवेटर और सब कुछ यहीं पर है। और ये पाइप रखा हुआ है, इस पाइप का इस्तेमाल करके हम पुल बनाने वाले हैं। चलो तो सबसे पहले मिनी ट्रैक्टर स्टार्ट करके फिर इस पे पाइप लेकर चलते हैं। तो चलो हल्क भाई, ट्रैक्टर को स्टार्ट कर लो और कल्टीवेटर को अटैच कर लो, फिर हम इसी के ऊपर पाइप रख कर लेकर जाएंगे और पुल बनाएंगे। ओके ठीक है। शाबाश हल्क, बहुत बढ़िया ट्रैक्टर लगा दिया तुमने। चलो अब इस कल्टीवेटर को अटैच कर लेते हैं। अरे हल्क भाई, पिन कहाँ पर है? पिन तो दो। अरे ये क्या रखी हैं, उठा लो। ओके ओके। चलो गाइस, तो हल्क ने पिन भी बता दी हैं। अब मिनी ट्रैक्टर में कल्टीवेटर को अटैच कर लेते हैं। ये देखो गाइस, हमने कल्टीवेटर भी अटैच कर दिया है। हल्क भाई, कल्टीवेटर अटैच हो गया। चलो अब ट्रैक्टर को स्टार्ट करो और पाइप लेकर चलना है। ओके अभी लो मालिक, अभी चलते हैं। चलो हल्क भाई ने ट्रैक्टर स्टार्ट कर लिया है और कल्टीवेटर ऊपर कर लिया है। तो चलो ट्रैक्टर को आगे बढ़ा के फिर इसमें पाइप रखते हैं। बस बस हल्क भाई, यहीं पर ट्रैक्टर खड़ा रहने दो, क्योंकि पीछे साइड में ट्रैक्टर खड़ा है। बस यहीं पर पाइप रख देते हैं। अरे ये पाइप तो रख दिया, लेकिन इसे बांधा तो है ही नहीं। इसको पहले बांध दो, नहीं तो ये नहीं जा पाएगा और रास्ते में गिर जाएगा। ओके हल्क भाई, अभी पाइप को बांध देते हैं।
ओके हल्क भाई पाइप को बांध दिया है, चलो अब ट्रैक्टर लेकर चलो। अरे लेकर कैसे चलूं? पाइप के वजन से ट्रैक्टर तो आगे से उठ गया है। पहले ट्रैक्टर में आगे कुछ वजन रखो, तब पाइप जा पाएगा तुम्हारा। ठीक है हल्क भाई, मैं कुछ करता हूँ, मैं देखता हूँ कुछ। अरे ये पत्थर रख देता हूँ। ओके ट्रैक्टर अब सही हो गया, चलो अब देर मत करो, जल्दी से ट्रैक्टर को बढ़ाओ। ओह माय गॉड, ये तो नाला बहुत गहरा है। अच्छा इसी पर पुल बनाना है क्या? हाँ हाँ हल्क भाई, इसी पर पुल बनाना है। तुम ट्रैक्टर चलाने पर ध्यान दो, क्योंकि अगर पाइप टूट गया तो फिर पुल नहीं बन पाएगा। आराम आराम से ट्रैक्टर उतारो। ओके हल्क, बस यहीं पर खड़ा रहने दो और लिफ्ट नीचे डाल दो ताकि पाइप आराम से उतर जाए। ओके हल्क, बहुत बढ़िया, चलो अब पाइप को उतार लेते हैं। चलो हल्क, ट्रैक्टर को आगे कर दो ताकि जेसीबी वाले भैया इस पाइप को इसमें फिट कर दें, फिर इसके बाद में मिट्टी डालेंगे। तो चलो जल्दी करो, ट्रैक्टर को आगे ले लो। तो चलो गाइस, जेसीबी की मदद से इस पाइप को इस नाले में फिट करते हैं। चलो जेसीबी वाले भैया स्टार्ट हो जाओ, क्योंकि हमको इस पाइप को नाले में फिट करना है।
वाह गाइस, बहुत बढ़िया। ये देखो जेसीबी ने कितने अच्छे तरीके से पाइप को फिट कर दिया है। चलो तो अब ट्रॉली में मिट्टी भर कर लेकर आते हैं और पाइप के इस साइड उस साइड डाल के पुल क्लियर कर लेते हैं। फिर उसके बाद में हमारी जेसीबी और ट्रैक्टर उस साइड निकल जाएंगे। तो चलो ट्रॉली में मिट्टी लेकर आते हैं। तो चलो गाइस, अब हमको मिट्टी लेकर जानी है, इसलिए हम इस ट्रैक्टर में ट्रॉली को अटैच करेंगे। चलो हल्क भाई, ट्रैक्टर को आगे लेकर ट्रॉली को अटैच करो, फिर हम मिट्टी भरेंगे। हल्क भाई, खाली ट्रॉली कहाँ लेकर जा रहे हो? पहले मिट्टी तो भर लो, ट्रॉली को बैक में लगाओ और वहाँ पर मिट्टी पड़ी है, वही भर के लेके जाएंगे। चलो ट्रॉली को रिवर्स में आने दो। ओके, अभी रिवर्स में लगाता हूँ। ओके, बहुत बढ़िया। ये देखो हल्क, तुम्हारी ट्रॉली को फुल लोड कर दिया है। चलो अब जल्दी से ट्रैक्टर लेकर चलो और पुल बनाते हैं। ठीक है, चलो चलते हैं।
बहुत बढ़िया हल्क भाई, बहुत बढ़िया। ट्राली को तुमने एकदम सही जगह पर लगाया है। तो चलो अब ट्राली में से मिट्टी को निकाल लेते हैं और फिर पुल बनाने का काम स्टार्ट करते हैं। चलो हल्क भाई, अब ट्राली को उठा दो ताकि मिट्टी खाली हो जाए। ठीक है, अभी उठाता हूँ। ओके हल्क भाई, ट्राली तो पूरी खाली हो गई है। चलो अब ट्रैक्टर को आगे बढ़ा लो। ये देखो गाइस, एक ट्राली मिट्टी तो पाइप के उस साइड डल गई है। एक ट्राली मिट्टी पाइप के इस साइड डाल के फिर हमारा रास्ता क्लियर बन जाएगा। चलो तो एक ट्राली मिट्टी भर के और लेकर आते हैं।